السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله وقال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ نے بے پناہ کرم کا محبت کا شفقت کا عنایت کا معاملہ کیا اس نے جمعہ کی ان مبارک گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حاضر ہونے کو جمع ہونے کو مل بیٹھنے کو سننے سنانے کو اس کے بارگاہ میں حاضری کو قبول فرما لے اور دعا کیجیے اللہ اسلام پہ زندہ رکھے ایمانی محنتوں میں لگائے رکھے اور اللہ موت دے تو اپنی رضا اور خوشنودی والی موت عطا کرے گزشتہ تین چار جمعہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے دنیا میں آنے سے پہلے کے واقعات ذکر کیے جا رہے تھے مگر چار پانچ دن پہلے سے ایسے واقعات دیکھنے کو اور سننے کو مل رہے اور ایک ایسا حادثہ رونما ہوا فلسطین کی سرزمین پہ جس سے دل بے چین ہے اور بے قرار ہے اور آنکھوں میں آنسوؤں کی نمی ہے اور پورا وجود لرز گیا ہے فلسطین کی مقدس سرزمین پہ اسرائیلی قابض ہونا چاہتے ہیں بلکہ قابض ہو چکے ہیں اور پھر وہ اپنا سکہ جمانا چاہتے ہیں اور پھر فلسطین کے نہتے مسلمانوں کو مارتے ہیں اور یہ سلسلہ 40-45 سال سے جاری ہے یہ کوئی نیا حادثہ اور نیا واقعہ نہیں ہے 45 سال سے تقریباً یہودی مسلمانوں پہ ظلم اٹھا رہے ہیں اور وہ ظلم اٹھا رہے ہیں جس کو زبان سے بیان نہیں کیا جا سکتا اور جس کا اظہار نہیں کیا جا سکتا نہتے مسلمان جن کے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے روٹی کے ٹکڑے کے محتاج ہیں کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے ان کے پاس ایک روٹی کسی کے پاس آ جاتی ہے تو اسے ٹکڑیوں میں بانٹ کے کھاتے ہیں بریڈ کہیں سے آ جاتا ہے تو ماں باپ خود نہیں کھا کے اپنے بچوں کو دیتے ہیں نہتے مسلمان جن کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں ان کے سروں سے ان کے سائے کو ختم کر دیا گیا ان کے سروں سے ان کے گھروں کو ختم کر دیا گیا راتوں رات ان کے گھر پہ بلڈوزر چلائے گئے راکٹوں سے حملہ ہوا کتنے لاکھوں مسلمان فلسطینی جو فلسطین میں بے گھر کے زندگی گزار رہے ہیں روڈ پہ زندگی گزار رہے ہیں جن کو اپنا کوئی سہارا نہیں ہے کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے دواخانے نہیں ہیں اور دواخانے ہیں تو علاج کی کوئی سہولت نہیں ہے دوائیاں ان کے پاس نہیں ہیں 45 سال سے روزانہ مسلمانوں کو فلسطین کے مسلمانوں کو تڑپایا جاتا ہے اور فلسطین کے مسلمانوں کو مارا جاتا ہے پورے فلسطین کی سرزمین خون سے رنگین ہو گئی اور وہاں کے مسلمان خاک اور خون میں تڑپ رہے ہیں اور ان کی لاشیں خاک اور خون میں تڑپ رہی ہیں مسلمانوں کے پاس کچھ نہیں 45 سال سے سب کچھ ان کا چھین لیا گیا راتوں رات ان کے گھر گرا دیے جاتے ہیں اور راتوں رات مصنوعی درخت ان کے گھروں کے اوپر لگا دیے جاتے ہیں اور دنیا والوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہاں مسلمان نہیں تھے ان کی آبادی نہیں تھی خالی زمین تھی مسلمانوں نے اس پہ قبضہ کیا وہ خالی زمین نہیں ہوتی مسلمانوں کے گھر ہوتے ہیں راتوں رات اس کو گرائے جاتے ہیں اور زمین کو صاف کر دیا جاتا ہے اور اس پہ درخت لگا دیے جاتے ہیں وہ ظلم اٹھایا جا رہا جس کو زبان سے بیان نہیں کیا جا سکتا ظلم وہ ظلم کیا جا رہا جس کو سنایا نہیں جا سکتا 45 سال سے مسلمان پریشان ہیں بیت المقدس کا مسلمان 45 سال سے پریشان ہے مسلمان کسی کو قتل کر دے تو پوری دنیا بے چین ہوتی ہے اور چیخ اٹھتی ہے اور پکارتی ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہے 45 سال سے اسرائیلی
जो फ़लस्तीनियों पे जुल्म कर रहे हैं, क्या वो दहशतगर्द नहीं है? क्या वो आतंकवाद नहीं है? मुसलमानों पे जो जुल्म ढाया जा रहा, जिंदा मुसलमानों के हाथ काट दिए जाते हैं, औरतों के पेट चाक कर दिए जाते हैं, उनके अंदर से जो बच्चा निकलता है, जनीन निकलता है, हमल निकलता है, उस पर फिर छुरी चलाई जाती और उसे ज़बह कर दिया जाता है। और फ़लस्तीन की सरजमीन, कई बार फ़लस्तीन की सरजमीन पे ये खून रेज फसाद हुए, और ये सिर्फ यहूदियों के ज़माने में हुए और ईसाइयों के ज़माने में हुए। यहूदियों ने और ईसाइयों ने फ़लस्तीन की मुकद्दस सरजमीन पे कत्लेआम किया। अफसोस के साथ कहना पड़ता है, यहूदी फ़लस्तीन को मुकद्दस सरजमीन मानते हैं और ये कहते हैं हम इनकी इस ज़मीन की इज्जत करते हैं और इसका एहतराम करते हैं, और ईसाई भी, क्रिश्चियन ये कहते हैं ये फ़लस्तीन हमारी सरजमीन है, मुकद्दस सरजमीन है, हम ये बाबरकत सरजमीन है और हम इसका एहतराम करते हैं। अफसोस के साथ कहना पड़ता है, ये यहूदी और ईसाई जिस सरजमीन को मुकद्दस मानते हैं, उन्होंने उस सरजमीन को कई बार तख्तो ताराज किया है, कई बार उस सरजमीन पर हमले किए और मुसलमानों के लाशों के अंबार लगा दिए गए, मुसलमानों के लाशों के अंबार लगा दिए गए। बैतुल मक़दिस ये मुसलमानों का क़िबला अव्वल है, बैतुल मक़दिस मुसलमानों का क़िबला अव्वल है। बुखारी शरीफ में है, एक सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया और यूँ कहा, अल्लाह के नबी, ज़मीन पर अल्लाह का पहला घर कौन सा है? अल्लाह ताला का घर, अल्लाह की मस्जिद ज़मीन पर सबसे पहली कौन सी है? हुज़ूर ने फरमाया, वो खाने काबा है जिसको हज़रत इब्राहिम ने बनाया, आपसे पहले आदम ने बनाया, आपसे पहले फरिश्तों ने बनाया। अल्लाह का पहला घर ज़मीन पे, इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन, सबसे पहला घर ज़मीन पे वो खाने काबा है, खाने खुदा है, अल्लाह का घर है। सबसे पहले खुदा का घर ज़मीन पे बनाया गया, वो खाने काबा है। फिर सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी, ज़मीन पे अल्लाह का दूसरा घर कौन सा है? तो हुज़ूर ने फरमाया, वो बैतुल मक़दिस है, बैतुल मक़दिस ये ज़मीन पे खुदा का दूसरा घर है। सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी, मस्जिद हराम में और मस्जिद अक्सा में कितने साल का फ़ासला है? मस्जिद हराम में और मस्जिद अक्सा में कितने साल का फ़ासला है? सुनो मुसलमानों, ध्यान से सुनो, दिल के कानों से सुनो, इसको याद रखो और अपनी औलाद को बताओ, आज 99% मुसलमान मस्जिद अक्सा की तारीख से नावाकिफ़ हैं, उन्हें नहीं मालूम बैतुल मक़दिस क्या है, क्या उसकी तारीख है, बैतुल मक़दिस से हमारा क्या रिश्ता है और क्या ताल्लुक़ है और क्या निस्बत है, और बैतुल मक़दिस से हमें कैसी मोहब्बत होना चाहिए। ना बाप को मालूम और ना मुस्लिम बाप ने अपने बच्चों को बताया है, जानने वालों को नहीं मालूम। बैतुल मक़दिस से हमारा रिश्ता है, दिली रिश्ता है। बैतुल मक़दिस मुसलमानों का दिल है, दिल मुसलमान बैतुल मक़दिस से दिली ताल्लुक़ रखते हैं और मोहब्बत रखते हैं और रखना चाहिए। बैतुल मक़दिस के मुसलमान तड़पें तो हम तड़पें, वो रोएं तो हम रोएं, वो ज़ख्मों में चूर हो जाएं तो हमारे रातों की नींद उड़ जाए। बैतुल मक़दिस की तारीख सुनो, ये अल्लाह का ज़मीन पर दूसरा घर है। सहाबी ने पूछा, मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा में कितने साल का फ़ासला है? तो रसूलुल्लाह ने फरमाया, 40 साल का फ़ासला है। 40 साल पहले मस्जिद हराम बनी और 40 साल के बाद ज़मीन पे अल्लाह का दूसरा घर बना, वो मस्जिद अक्सा है। और बैतुल मक़दिस है, ये अल्लाह का ज़मीन पे दूसरा घर है। बैतुल मक़दिस वो सरज़मीन है जहाँ अंबिया आए। बाज़ किताबों में लिखा है, मस्जिद हराम को हज़रत इब्राहिम ने बनाया और बनाने के कुछ साल के बाद फिर हज़रत इब्राहिम ने फिर मस्जिद अक्सा को बनाया। पहले मस्जिद हराम बनाया अल्लाह के हुक्म से, फिर अल्लाह के हुक्म से मस्जिद अक्सा बनाया। बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है, दोनों मस्जिदों के मेमार, बनाने वाले, तामीर करने वाले हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहिम के बाद हज़रत सुलेमान ने बैतुल मक़दिस की तामीर किया और बैतुल मक़दिस को बनाया। बैतुल मक़दिस ये ज़मीन पर दूसरा खुदा का घर है। हुज़ूर ने फरमाया, मस्जिद हराम में नमाज पढ़ोगे तो 1,00,000 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा। एक नमाज का सवाब 1,00,000 नमाज के बराबर मिलेगा मस्जिद हराम में। और फरमाया, मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ोगे, मेरी इस मस्जिद में मदीना तय्यबा में नमाज पढ़ोगे तो 1 नमाज का सवाब 50,000 नमाजों के बराबर होगा।
फिर फरमाया मस्जिद अक्सा में नमाज़ पढ़ोगे तो एक नमाज का सवाब 25,000 नमाजों के बराबर होगा। हुज़ूर ने फरमाया, एक मरतबा फरमाया मस्जिद अक्सा में एक नमाज पढ़ोगे तो 1,000 नमाज के बराबर सवाब मिलेगा। फरमाया तुम मस्जिद अक्सा जाओ, बैतुल मक़दिस जाओ और वहाँ जा कर नमाज अदा करो। सहाबी ने फरमाया ए अल्लाह के नबी, मैं नहीं जा सकता, ताकत नहीं है, कुदरत नहीं है, इस्तेतात नहीं है, अब जवाब ताकत जवाब दे चुकी है, मैं चल नहीं सकता, मेरे पास सवारी का इंतज़ाम नहीं है, तो मैं क्या करूं? तो सरकार ने फरमाया तुम नहीं जा सकते तो बैतुल मक़दिस तेल भेजो, तेल, ताकि वो तेल जो तुमने हदिया किया है वहाँ के चिरागों में जलाया जा सके और वहाँ के चिराग तुम्हारे तेल से रोशन हो सके, तेल भेजो मस्जिद अक्सा। हुज़ूर ने फरमाया कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम तेल तो भेजो मस्जिद अक्सा। मस्जिद अक्सा वो मस्जिद है जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबियों की इमामत कराई, नबियों की इमामत की, आप इमाम बने, नबियों के इमाम बने। वो पहली मस्जिद जहाँ पूरे अंबिया जमा थे और इमामुल अंबिया ने तमाम अंबिया की नमाज पढ़ाई। इमाम बने आप, इसीलिए आपको इमामुल अंबिया कहा जाता है। मेराज में अल्लाह ताला ने आपको उम्मे हानी के घर से उठाया, मस्जिद हराम में पहुंचाया, वहाँ एक बुराक लाया गया था, आप बुराक पर सवार किए गए और आप बुराक से सीधा मस्जिद अक्सा पहुँचे, मस्जिद अक्सा में दाखिल हुए तो आपने देखा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से हज़रत आदम तक पूरे अंबिया मस्जिद अक्सा में जमा थे और किसी का इंतज़ार हो रहा था। जिब्राइल ने कहा अल्लाह के नबी यह आपका इंतज़ार हो रहा है, सब नबी जमा हैं, मुक्तदी जमा है, इमाम का इंतज़ार हो रहा है, मुक्तदी जमा है, इमाम का इंतज़ार हो रहा है। उलमा ने इसी से मसला निकाला, सुनो पहले मुक्तदियों को मस्जिद में आना चाहिए और मुक्तदी पहले से मस्जिद में जमा हो और मुक्तदी इमाम का इंतज़ार करे, इमाम मुक्तदियों का इंतज़ार ना करे। हमारे पास उल्टा हो गया, इमाम देर से आ गया तो आस्तीन चढ़ा दें, इमाम देर से आ गया तो घर का गुस्सा इमाम साहब के ऊपर निकाल देते, इमाम देर से आया तो मस्जिद में ऐसे नाचते हैं जैसे तेल में पूरी नाचती है, इमाम देर से आया तो इमाम के ख़िलाफ़ साजिशें रची जाती हैं, मंसूबे तैयार होते हैं। नहीं, इमाम बाद में आए वो इमाम है, पहले मुक्तदी आना चाहिए और मुक्तदी आना चाहिए, मुक्तदी इमाम का इंतज़ार करना चाहिए। मस्जिद अक्सा में 1,24,000 मुक्तदी थी और वो 1,24,000 मुक्तदी सब नबी थे, अंबिया थे और इमाम का इंतज़ार था, सफ़ें बंधी हुई थी। आखिर में रसूलुल्लाह तशरीफ़ लाए, हज़रत जिब्रील आपका हाथ पकड़ के आपको आगे बढ़ाए, मुसल्ले पे चढ़ाया, आपने तमाम नबियों को नमाज पढ़ाया और नमाज के बाद आपके लिए सीढ़ी लाई गई, अरबी में मेराज सीढ़ी को कहा जाता है, सीढ़ी लाई गई, वहीं से आप आसमानों में गए और आपने आसमानों का सफ़र तय किया और फिर सातवें आसमान पे पहुँचे सिदरतुल मुंतहा पे, वहाँ से आप अल्लाह के पास गए और आपने अल्लाह से बात किया और अल्लाह को देखा और इतने करीब हुए जितना तीर कमान के करीब होता है, कान अकाब कौसैनी अवधना, इतने करीब हुए जितना तीर कमान के करीब होता है, आपने अल्लाह से बात की, अल्लाह चाहते तो मस्जिद हराम से सीधा आपको आसमानों में ले जाया जा सकता था, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको मस्जिद अक्सा बुलाया, पहुंचाया और आप मस्जिद अक्सा गए और आपने नबियों की इमामत किया और वहां से आप मेराज में तशरीफ़ ले गए। मस्जिद अक्सा ये मुबारक मस्जिद है, ये अल्लाह का पहला दूसरा घर है जो ज़मीन में बनाया गया और ये तीसरा घर है जो हमारे लिए काबिल एहतराम, तीसरे नंबर पर, पहले मस्जिद हराम, दूसरा मस्जिद नबवी और तीसरा मस्जिद अक्सा, तीसरा मस्जिद अक्सा। इसलिए फरमाया अगर तुम किसी मस्जिद की तरफ इबादत के लिए सफ़र करना चाहते हो तो तीन मस्जिदों की तरफ सफ़र कर सकते हैं, मस्जिद हराम, मस्जिद नबवी और मस्जिद अक्सा। मस्जिद अक्सा, मस्जिद अक्सा ये मुसलमानों का पहला क़िबला है। हुजूर ने इमामत किया, फिर जब नमाज फ़र्ज हुई तो 16-17 महीनों तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे। 16-17 महीने कायनात के सरदार, अल्लाह के हबीब, साकिये कौसर, शाफिये महशर, रहमतुल्लिल आलमीन, शफीउल मुदनबी, आपने मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज अदा किया। पहला क़िबला इसीलिए कहा जाता है कि जब नमाज फ़र्ज हुई तो आपके लिए पहला क़िबला मस्जिद अक्सा बनाया गया। 16-17 महीने तक आप मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे, लेकिन आपकी दिली तमन्ना थी और आपकी आरजू थी और आपकी ख्वाहिश थी
कि मस्जिद अक्सा क़िबला ना बने, वो क़िबला बने जो इब्राहिम का क़िबला था, वो क़िबला बने जिसको इब्राहिम ने बनाया था और तामीर किया था। मस्जिद हराम क़िबला आपकी ख्वाहिश थी कि मस्जिद हराम आपका क़िबला बने, तमन्ना थी आपकी, और आप बार बार आसमान की तरफ देखते थे कि वही आएगी, अब जिब्राइल आएंगे, अब बताएंगे कि अब तुम्हारा क़िबला बदल दिया गया और मस्जिद हराम क़िबला बना दिया गया। आप एक मस्जिद में थे, मदीना मुनव्वरा के पास एक जगह एक मस्जिद थी, मस्जिद में थे, एक कबीले के पास आप गए थे, जोहर असर की नमाज का वक्त था, आप नमाज पढ़ा रहे थे, जिब्राइल आए दो रकात के बाद और जिब्राइल ने कहा क़िबला बदल गया है। आपने दो रकात नमाज मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके अदा किया और फिर दो रकात के बाद आप घूम गए और मस्जिद हराम की तरफ रुख करके आपने नमाज पढ़ाया। वो एक मस्जिद है दुनिया में जिसमें दो क़िबलों की तरफ रुख करके नमाज अदा की गई। अब वो बहुत बड़ी मस्जिद बनाई गई सऊदी की हुकूमत की तरफ से, उसमें हज़ारों लोग नमाज पढ़ते हैं, और वहाँ निशान लगाया गया कि पहले क़िबला इधर था, इस मस्जिद में क़िबला बदल गया और इसलिए इस मस्जिद को मस्जिद ज़ुल्क़िबलतैन कहा जाता है, दो क़िबलों वाली मस्जिद। पूरी दुनिया में वो वाहिद मस्जिद है जिसको ज़ुल्क़िबलतैन कहा जाता है, दो क़िबलों वाली मस्जिद। 16-17 महीने हुजूर मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज आपने अदा किया और 16-17 महीने के बाद आप मस्जिद हराम की तरफ रुख करके नमाज पढ़ा रहे थे, मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ा रहे थे, क़िबला बदल गया। मस्जिद हराम मस्जिद अक्सा मुसलमानों का दूसरा क़िबला, मुसलमानों का क़िबला अव्वल है, पहला क़िबला है मुसलमानों का और दूसरा क़िबला मुसलमानों का ये मस्जिद हराम है। और मस्जिद हराम है जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नमाज फ़र्ज़ हुई और जहाँ आप दुनिया में तशरीफ़ लाए, ये मुसलमानों का दूसरा क़िबला, पहला क़िबला मस्जिद अक्सा है। मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए इंतहाई मोहतरम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि बैतुल मक़दिस फतह हो और बैतुल मक़दिस मुसलमानों के इख्तियार में आए और बैतुल मक़दिस मुसलमानों के कब्ज़े में आए। रसूलुल्लाह की तमन्ना थी और आपकी आरज़ू थी और आपकी ख्वाहिश थी। आप दुनिया से पर्दा फरमा गए, आपके बाद हज़रत अबू बकर तशरीफ़ लाए, आपके बाद हज़रत अबू बकर तशरीफ़ लाए। हज़रत अबू बकर की ख्वाहिश थी क़िबला अव्वल मुसलमानों को मिले। हज़रत अबू बकर 2 साल के बाद दुनिया से चले गए। हज़रत उमर खलीफ़ा बने मुसलमानों के, हज़रत उमर खलीफ़ा बने। हज़रत उमर ने हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्रा को भेजा, हज़रत अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला को भेजा। ये दोनों मुसलमानों, ये दोनों इलाक़े फ़तह करते गए और मुसलमानों के कदमों में इलाके, मुसलमानों के कदमों में इलाके फतह होते गए। जब आप बैतुल मक़दिस पहुँचे, हज़रत अमर बिन आस और अबू उबैदा इब्न जर्रा रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये दोनों चाहते थे कि बैतुल मक़दिस बग़ैर खून रेजी के फतह हो, खून रेजी ना हो, ये मुक़दस मकाम है, अंबिया की सरजमीन है बैतुल मक़दिस, नबियों की सरजमीन है। बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है 4,000 अंबिया बैतुल मक़दिस में आए, 4,000 अंबिया। हज़रत मूसा आए, हज़रत ईसा आए, हज़रत ज़करिया आए, हज़रत यहया आए, हज़रत सुलेमान आए, हज़रत दाऊद आए, 4,000 से ज़्यादा अंबिया बैतुल मक़दिस की मुक़दस सरजमीन में आए। उसके अतराफ़ बाज़ उलमा ने लिखा है 300 से ज़्यादा अंबिया के मज़ारात, 300 से ज़्यादा नबियों के मज़ारात हैं बैतुल मक़दिस के अतराफ़, 300 से ज़्यादा नबियों की मज़ारात हैं, उनकी कब्रें हैं। लेकिन दुनिया में किसी नबी की कब्र को अल्लाह ने बाकी नहीं रखा। पूरी दुनिया में 1,24,000 अंबिया दुनिया में आए, किसी नबी की कब्र अल्लाह ताला ने महफूज नहीं रखा। सिर्फ़ इमामुल अंबिया ताजदार मदीना साकिये कौसर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अथर को अल्लाह ताला ने महफूज रखा है और अल्लाह क़ियामत तक उसको महफूज रखेंगे। बाकी अंबिया की कब्रें महफूज नहीं हैं। उलमा ने लिखा है पूरी दुनिया में हुजूर के अलावा किसी का भी रोज़े अथर नहीं है और कब्रें मुबारक नहीं है। अल्लाह ताला ने सबके कब्रों को मिटा लिया, उनके निशानात को अल्लाह ताला ने ख़त्म कर दिया। बैतुल मक़दिस मुक़द्दस सरजमीन जिस पे अंबिया आए, बनू इसराइल के अंबिया आए, 4,000 से ज़्यादा अंबिया बैतुल मक़दिस में आए। सहाबी ने पूछा अल्लाह के नबी बैतुल मक़दिस की क्या फजीलत है, तो हुजूर ने फरमाया बैतुल मक़दिस हशर व नशर की सरजमीन है। बैतुल मक़दिस हशर व नशर की सरजमीन है। बैतुल मक़दिस में, बैतुल मक़दिस पे हशर होगा,
अल्लाह ताला का हश, अल्लाह ताला इंसाफ करेंगे, यही लोगों को उठाया जाएगा। बैतुल मक़दिस हशर व नशर की सरजमीन है, अम्बिया की सरजमीन है बैतुल मक़दिस। और बैतुल मक़दिस वो सरजमीन है जिस जो यहूदियों के लिए भी मुकद्दस है, ईसाइयों के लिए भी मुकद्दस है, मुसलमानों के लिए भी बैतुल मक़दिस मुकद्दस है। मुसलमान हज़रत उमर के ज़माने में बैतुल मक़दिस पहुँचे, सन 16 हिजरी में मुसलमान बैतुल मक़दिस पहुँचे। मुसलमान ये चाहते थे कि मुकद्दर सरजमीन है, इस पर खूनरेजी ना हो और लड़ाई ना हो, और बग़ैर लड़ाई के ये जगह फतह हो जाए। और मुसलमानों ने ईसाइयों से कहा तो ईसाइयों ने कहा हमारी किताबों में तुम्हारे अमीर के निशान मौजूद हैं, हमारी किताबों में मौजूद है, तुम्हारा अमीर आएगा लागर ऊँटनी पर बैठ के आएगा और उसके बदन में फटे पुराने कपड़े होंगे और ग़ुलाम ऊँटनी पर सवार होगा और तुम्हारे अमीर नीचे होंगे और ऊँटनी की लगाम उनके हाथ में होगी, उनकी पूरी अलामतें हमारे किताबों में मौजूद हैं। तुम अमीर नहीं हो, असल अमीर को भेजो, जब असल अमीर आएगा उसको हम देखेंगे। और बैतुल मक़दिस की चाबियां बग़ैर फतह किए हुए, बैतुल मक़दिस की चाबियां बग़ैर लड़े हुए तुम्हारे हवाले कर देंगे। तो हज़रत उमर बिन आस ने और हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्रा ने हज़रत उमर को ख़त लिखा। हज़रत उमर ने ख़त पढ़ा, हज़रत उमर तैयार हो गए जाने के लिए, कोई लश्कर साथ नहीं लिया, भीड़ को जमा नहीं किया, कोई शोर नहीं हुआ, कोई आवाज़ें बुलंद नहीं हुई। हज़रत उमर अकेले और अपने ग़ुलाम को साथ लिया और लागर ऊँटली को साथ लिया और जाने लगे। तो मुसलमानों ने कहा अमीरुल मोमिनीन आप अकेले जा रहे हैं, आपके साथ कोई नहीं है। तो हज़रत उमर ने फरमाया जिसके साथ अल्लाह हो उसे दूसरे की मदद की ज़रूरत नहीं, हमारा भरोसा अल्लाह की ज़ात पे है, जब तक अल्लाह साथ है तो दुनिया की कोई ताकत नुकसान नहीं पहुँचा सकती। हज़रत उमर किस्सा मुख्तसर ये, ग़ुलाम को साथ लेके, हज़रत उमर ग़ुलाम को साथ लेके मदीने से निकले, हज़रत अली को अपना नायब बनाया, कायम मकाम बनाया, हज़रत अली को अब हज़रत अली को अपना नायब बनाया, अमीर बनाया, और ख़ुद चले फ़लस्तीन की सरजमीन पे, मुल्क शाम की सरजमीन पे पैदल चले। मदीने से बाहर जाने के बाद ग़ुलाम से कहा तू भी इंसान है मैं भी इंसान, ग़ुलाम से कहा सुन कुछ मील तू सवार होगा और मैं पैदल चलूँगा, और कुछ मील मैं सवार होऊंगा और तू पैदल चलेगा, और कुछ मील न मैं सवार होऊंगा न तू सवार होगा, हम दोनों पैदल चलेंगे और ऊँट को भी बग़ैर बोझ के चलाएंगे, ऊँट भी अल्लाह की मखलूक है, उस पर हम दोनों जुल्म नहीं कर सकते। अल्लाह के हबीब ने फरमाया तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा, इरहमो मन फिल अर्दी यरहमुकुम मन फिस समा, तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। फरमाया हम दोनों पैदल चलेंगे और ऊँट को भी चलाएंगे। माहिदा हुआ, ग़ुलाम रोने लगा, कहने लगा कैसा माहिदा है और ये कैसा अग्रीमेंट है, आप सवार हो जाइए, आप अमीर हैं मुसलमानों के, आप खलीफा हैं, आप मुसलमानों के फरमा रवा हैं, मेरा काम है पैदल चलना, मैं ग़ुलाम हूँ। हज़रत उमर ने कहा नहीं, अग्रीमेंट हो गया है, माहिदा हो गया है, बात तय हो गई है, मुसलमान झूठा नहीं हो सकता और मुसलमान वादे के ख़िलाफ़ वर्जी नहीं कर सकता। कुछ दूर हज़रत उमर सवार होते, ग़ुलाम नुकेल पकड़ के चलता, और कुछ दूर के बाद हज़रत उमर नुकेल पकड़ के चलते, ग़ुलाम सवार होता, ग़ुलाम कांपता और ग़ुलाम रोता और यूं कहता अमीरुल मोमिनीन ये कैसा मामला है, आप अमीर हैं, आप सवार हो जाइए, कहानी मुआहदा हो गया है, अब तू सवार हो जा। ग़ुलाम सवार होता, तारीख़ में ऐसी सवारी किसी ने नहीं देखा, ग़ुलाम सवार हो रहा है और अमीरुल मोमिनीन ऊँट की नुकेल पकड़ के चल रहे, अमीरुल मोमिनीन ऊँट की नुकेल पकड़ के चल रहे। जब बैतुल मक़दिस के करीब पहुँचे, एक जगह है उस जगह के करीब पहुँचे, मुसलमानों को इत्तला मिली मुसलमानों के अमीर आ चुके हैं, तो मुसलमान इस्तकबाल में आगे आए और मुसलमानों ने हज़रत उमर का इस्तकबाल किया। और हज़रत उमर को लोगों ने देखा, हज़रत उमर नीचे हैं, ग़ुलाम ऊँटनी पर सवार है, लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन आप सवार होते, कहा ये मेरे और ग़ुलाम का मामला है, जब हम दोनों ने माहिदा किया था तो तुम नहीं थे, तीसरा हमारा खुदा था, तुम्हें बीच में बोलने की इजाज़त नहीं। हज़रत उमर से ग़ुलाम ने कहा आप सवार हो जाइए, कहा नहीं मुसलमान वादे की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं कर सकता। मुसलमानों ने हज़रत उमर का इस्तकबाल किया, खुद ईसाइयों ने क्रिश्चनों ने हज़रत उमर का इस्तकबाल किया, और फिर हज़रत उमर को खैमे में लाया गया और एक सहाबी आगे बढ़े अबू उबैदा इब्न जर्रा, कहने लगे अमीरुल मोमिनीन आपके बदन में जो कपड़े हैं उसमें पेवन लगे हैं, फटे पुराने कपड़े हैं,
कपड़े उतार दीजिए, यहाँ के लोग अच्छे कपड़े पहनते हैं, महज़ब लोग हैं, और यहाँ के कपड़े, यहाँ के लोग कीमती कपड़े पहनते हैं और उसी को इज्जत देते हैं और उसी को इज्जतदार समझते हैं। हज़रत उमर ने फरमाया मुझे अपने कपड़ों में रहने दो। हज़रत उमर ने कहा मुझे अपने कपड़ों में रहने दो। हज़रत अबू उबैदा ने कहा नहीं, कपड़े लाए गए हैं। इसरार किया तो हज़रत उमर ने कपड़ा उतारा और पतले कपड़े पहन लिए। कुछ देर के बाद कहने लगे अबू उबैदा मुझे बेचैनी हो रही है, वो मुझे मेरे मोटे कपड़े ला के दो और पेबंद ज़दा कपड़े ला के दो। हज़रत उमर को वो कपड़े लाए गए। हज़रत उमर ने कपड़े पहन के फरमाया अब मुझे सुकून मिला। उसके बाद फरमाया इन्ना कुन्ना अदल्लु कौमिन, सुनो हम जलील कौम थे, दुनिया हम पे हुकूमत करने तैयार नहीं थी, हम जलील कौम थे, हमारी कोई हैसियत नहीं थी पूरी दुनिया में, हम जलील कौम थे, लोग हमें बेइज्जत करते थे, हमारी कोई इज्जत नहीं थी। अल्लाह ने इस्लाम के ज़रिए हमें इज्जत दिया है और जब जब भी हम इस्लाम के अलावा दूसरी चीज़ों में इज्जत तलाश करेंगे तब तब अल्लाह हमें जलील करेंगे। इस्लाम के अलावा दूसरी चीज़ों में इज्जत तलाश करेंगे तो अल्लाह ताला हमें जलील करेंगे। इज्जत अल्लाह ताला ने कपड़ों में नहीं रखा, इज्जत अच्छी सवारियों में नहीं रखा, इज्जत महल में नहीं है, इज्जत दिरहम और दीनार में नहीं है, इज्जत अल्लाह ताला ने दीन में रखा है, इज्जत इस्लाम में रखा है। फरमाया हम जलील थे, इज्जत अल्लाह ने इस्लाम के ज़रिए दिया। ईसाइयों ने हज़रत उमर को देखा और किताबों को देखा और आके कहने लगे हमारी किताबों में जो निशानियां हैं और जो अलामतें हैं वो हूबहू यही तुम्हारे अमीर हैं, हम बग़ैर लड़े हुए बैतुल मक़दिस की चाबियां तुम्हारे हवाले कर देते, खून रेजी नहीं हुई, कत्लो गारत निगरी नहीं हुई, किसी को मारा नहीं गया। और ईसाइयों ने चाबियां लाके हज़रत उमर के कदमों में डाल दिया। हज़रत उमर ने कहा आओ अमन का मुआहदा करेंगे, आओ शांति का मुआहदा करेंगे, आओ मोहब्बत का मुआहदा करेंगे। मुआहदा हुआ और ये लिखा गया उसमें, ये लिखा गया हम तुम्हारी जानों की हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हैं, हम तुम्हारे जिस्मों की हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हैं, और ये लिखा गया हम तुम्हारे मुकद्दस जगह की हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हैं, और ये लिखा गया हम तुम्हारी किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, सलीब के निशान को और सलीब के बुत को नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, तुम्हारे गिरजाघरों को नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। क्या मुआहदा था, दुनिया की तारीख में यह अजूबा है। सुनो मुसलमानों ये बात दूसरों को बताओ, कब तक अपनी तारीख से नावाकिफ रहेंगे, कब तक जाहिर रहेंगे, कब तक ख्वाबे खरगोश में सोते रहेंगे। आज से 45 साल पहले 1967 में 7 जून 1967 में मुसलमानों के दिल में खंजर खोपा गया था, उस वक्त से मुसलमानों को चाहिए था कि मुसलमानों की नींद उड़ जाए, और उस वक्त से आज भी सो रहे, अब भी सो रहे हैं। 5 दिन से बैतुल मक़दिस के मुसलमानों के लिए खाने के लिए खाना नहीं है, उनके लिए साये की कोई चीज़ नहीं है, बम गिराए जा रहे हैं मासूम बच्चों पे। आप तस्वीरें देखो आपके रोंगटे खड़े होंगे। इंसानियत अगर आपके दिल में है और धड़कता हुआ आपके सीने में दिल है तो आप कहाँ जाएंगे। बच्चों पे बम गिराए जा रहे हैं, नमाज पढ़ने वालों पे बम गिराए जा रहे हैं, गोलियों की बौछार की जा रही, निहत्ते लोगों पे गोलियों की बौछारें की जा रही, औरतों की इज्जतें दिन धाड़े लूटी जा रही। अब तो जागने की ज़रूरत है, अब तो बताओ अपने बच्चों को कैसा मुआहदा हुआ था हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में। इस्लाम मोहब्बत का अलमबरदार है, इस्लाम मोहब्बत का पैगाम देता है, इस्लाम किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता, इस्लाम तो कहता है जू को मारो तो उसे भी जल्दी मारो, वो नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ है, उसे अधमरा मार के मत छोड़ो, उसे मारो ताकि एक मर्तबा में उसकी जान निकल जाए। इस्लाम कहता है जानवर को ज़बह करने से पहले छुरी को तेज़ करो, एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह मत करो, पहले वाले जानवर को तकलीफ़ होगी। इस्लाम मोहब्बत का दर्स देता है, पैगाम देता है, अल्लाह की कसम खा के कही जा सकती है दुनिया में जितने मजाहिब हैं उन मजाहिब में सबसे अच्छा मजहब मोहब्बत वाला मजहब वो सिर्फ इस्लाम है। ये तो मगरिब का प्रोपेगंडा है और मगरबियों ने यह अफवाह उड़ा दिया और यूं कहा कि इस्लाम दहशतगर्द है, वो इस्लाम को दहशतगर्द बताने की आड़ में खुद दहशतगर्दी कर रहे हैं। 47 साल से निहत्ते मुसलमानों को मार रहे हैं, अफगानिस्तान को कब्रिस्तान बना दिया, इराक की पूरी जरजमीन को ख़त्म कर दिया, मुल्क शाम के लोग कहाँ हैं, 30 लाख मुसलमान मुल्क शाम के तुर्की की सरजमीन पर पना गजी, 30 लाख से ज़्यादा मुसलमानों को ज़बह कर दिया गया, उनके जिस्म पे बम बरसा के उनके जिस्म के छिजड़े उड़ा दिए गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने मुआहदा किया,
कि कोई खून रेजी नहीं होगी, किसी को मारा नहीं जाएगा। मुआहदा हुआ और इसी मुआहदे पे चाबियां ला के ईसाइयों ने हज़रत उमर के कदमों में ढेर कर दिया। उसके बाद 500 साल तक, 550 साल हज़रत उमर के ज़माने में जब बैतुल मक़दिस फतह हुआ, 550 साल तक मुसलमान बैतुल मक़दिस पे हाकिम रहे, काबिज रहे, और उन 550 सालों में किसी को मारा नहीं गया, नाजायज़ किसी को नहीं मारा गया, किसी पे जुल्म नहीं हुआ, नाजायज़ किसी पे जुल्म नहीं हुआ। धीरे धीरे ईसाई आते गए, यहूदी धीरे धीरे बचते गए, यहूदियों की कोई आबादी नहीं थी, ईसाई बैतुल मक़दिस में बढ़ते गए, उनकी आबादी बढ़ी, फिर ईसाइयों ने बैतुल मक़दिस पर कब्ज़ा किया और हिलाली परचम मुसलमानों का निकाला गया, और हिलाली परचम निकाल के सलीबी निशान लगाया गया, और 51 साल तक, 91 ईयर्स, 51 साल तक फिर मुसलमानों के साथ खून रेजी हुई, मुसलमानों के खिलाफ तलवारें उठी, मुसलमानों को काटा गया। एक दिन में 70,000 मुसलमानों को ऐसे ज़बह किया गया जैसे हम कुर्बानी में जानवर को ज़बह करते, जैसे बकरों को ज़बह कर, 51 साल तक एक दिन में 70,000 मुसलमानों को काटा गया। घुटनों तक खून जमा होता था मुसलमानों, घुटनों तक मुसलमानों का खून जमा होता था फ़लस्तीन की सरजमीन। 51 साल तक ये नंगा नाच होता रहा, मुसलमानों को ताना दिया जाता था, कहाँ है तुम्हारा अल्लाह, कहाँ है तुम्हारे नबी, तुम्हारा अल्लाह तुम्हारी मदद के लिए क्यों नहीं आता, तुम्हारे नबी क्यों नहीं आते मदीना से, अगर तुम्हारे नबी बरहक हैं, अल्लाह अगर तुम्हारे नबी बरहक हैं। अल्लाह जजाए खैर दे, नूरुद्दीन जंगी खुदा तर्स बादशाह था, उसके दिल में, उसके सीने में इंसानी दिल था, वो डरने वाला, अल्लाह से डरने वाला बादशाह था। उसकी और उसका बेटा था सलाहुद्दीन अयूबी। सलाहुद्दीन अयूबी तख्त पे आया, हुकूमत पे सलाहुद्दीन अयूबी। सलाहुद्दीन अयूबी के कान में बात पहुंची, बुरनुस है बैतुल मक़दिस में, एक आदमी है, पोप है, और वो बड़ा है ईसाइयों का, और उसने मुसलमानों को ताना दिया है, और यूँ कहाँ है तुम्हारे नबी, क्यों नहीं आते मदीना से तुम्हारे नबी। सलाहुद्दीन अयूबी के कान में ये बात पड़ी, सलाहुद्दीन अयूबी के कान में, सलाहुद्दीन अयूबी बेचैन हो गए, दुआ मांगते थे, या अल्लाह मुझे उस वक्त तक मौत मत देना जब तक मैं बैतुल मक़दिस को फतह न करूं, मुझे उस वक्त तक मौत न देना जब तक जिसने हुजूर की शान में गुस्ताखी की है उसका सर मैं अपने हाथ से कलम न करूं। तड़पते रहे, बेचैन हो गए, बीमार हुए, मौत के करीब आए, क़िबले की तरफ रुख करके दुआ मांगते थे, या अल्लाह मैं दुआ मांगता हूँ मुझे मौत मत दे जब तक बैतुल मक़दिस फतह न करूं, क़िबले अव्वल मुसलमानों को वापस न करूं, जब तक या अल्लाह गुस्ताख रसूल की गर्दन न काट दूं उस वक्त तक मुझे मौत न देना। अल्लाह ने शिफा दिया, खुदा की तरफ से ताईद हुई, मदद हुई, अल्लाह ताला ने मदद किया सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की। 2 साल तक